हाय गाइस। आज हम कुछ दिनों के बाद फिर से अपने चैनल पर एक वीडियो लेकर आए हैं, जो कि मौसम चल रहा है सर्दी और ज़ुकाम का। तो हम सर्दी और ज़ुकाम संबंधी कुछ दवाई आपके बीच लेकर आए हैं। अगर किसी भाई बहन का या किसी भी बुज़ुर्ग या बच्चे का अगर खांसी जैसी समस्या है काफ़ी दिनों से और वो नहीं ठीक हो रहा है, तो हो सकता है ये आप दवा का इस्तेमाल करके अपने खांसी से राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी जैसी छोटी बीमारियों के बारे में, जो कि शरद गर्म के अटैक या एलर्जी के वजह से हमें हो जाता है। अगर आप बहुत दवा खा चुके हैं, आपका सर्दी और खांसी नहीं ठीक हो रहा है, तो हमारा एक सलाह ले लीजिए और उस सलाह को कीजिए। आपका खांसी चाहे कितना भी दिन का हो, जल्द से जल्द आपको राहत मिल जाएगा, यानी ठीक हो जाएगा। तो गाइज, हम बात करते हैं एजीथ्रोल टैबलेट का, जो कि आता है, ये है 250 mg में। एजीथ्रोल टैबलेट है 250 mg में है। इसका 500 mg भी आता है। 250 mg टैबलेट आप यदि 18 से ऊपर हैं तो सुबह शाम खाएं। अगर आप 18 से नीचे हैं तो एक टाइम खाएं। 500 mg अगर आप 18 से ऊपर हैं तो पर रोज़ एक गोली खाएं शाम को। अगर इससे आपको नहीं ठीक हो रहा है तो उसी के साथ में ओमनाकोटिन 20 mg या 5 mg, फिर आता है 10 mg। 3 दवा इसमें आता है, 5 mg, 10 mg और 20 mg। तो आप यदि बुज़ुर्ग हैं, काफ़ी दिनों से खांसी से परेशान हैं, तो ओमनाकोटिन 20 mg आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ओमनाकोटिन है, ये है 10 mg टैबलेट। इसी में आएगा 20 mg टैबलेट। तो आप 20 mg और ये एजीथ्रोल नाम से आएगा, एलेम्बिक कंपनी आएगा। ओमनाकोटिन का आपका 20 गोली का दाम पड़ेगा 20 रुपया और एजिथ्रोमाइसिन आपको पड़ेगा 13 रुपया पर टैबलेट। और एलर्जिकल एक सिरप आप ले लीजिए, जिसमें सिट्रजिन कम्बिनेशन का एक सिरप, जो कि बायोकफ मिंट है, ये आप ले सकते हैं। और 10 ml सुबह और 10 ml शाम को खा सकते हैं, यानी आपको बहुत जल्द खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। अब बात करते हैं, यदि आपको ज़्यादा एलर्जी है तो इसमें एक और टैबलेट आता है मोन्टिना एल, जो कि रात के रात खाया जाता है। सर्दी से परेशान हैं, आपका सर्दी नहीं ठीक हो रहा, तो मोन्टिना एल रात को रात आप एक गोली लीजिए। चाहे आप खांसी, सर्दी, ज़ुकाम सबके साथ हैं, तो आप ये 3 दवाइयाँ लीजिए। ओमनाकोटिन 20 mg, एक गोली सुबह एक गोली शाम एडल्ट में चलेगा। 5 mg बच्चों में चलेगा, हर रोज़ एक गोली। 10 mg 18 से बाद के बच्चों में चलेगा। एजिथ्रोमाइसिन 250 mg 5 साल के नीचे के बच्चों को आधा आधा गोली देना पड़ेगा और 15 से ऊपर को एक गोली देना होगा। 18 से ऊपर को सुबह शाम और 500 mg एक गोली देना पड़ेगा 18 से ऊपर के बाद। अगर आप एडल्ट हैं तो सुबह शाम ले सकते हैं। ये आपकी दवाई हो गया, जो बहुत ज़्यादा खांसी है आपको तब यूज़ करना है, अन्यथा सिर्फ खांसी है तो 250 mg एजिथ्रोमाइसिन काफ़ी है। अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हो रहा है तो इस दवा का तुरंत रोक दें
अपने डॉक्टर से सलाह करें, नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, उसके बाद ही यह दवा का इस्तेमाल करें। ऐसे इसका साइड इफ़ेक्ट तो खासकर नहीं देखा गया है, बट कोई भी दवा जो फायदा करता है वो हानि भी करता है। तो थोड़ा बहुत तो हर दवा का ये लक्षण है कि हानि करेगा, आपको गैस बना सकता है, उसके बाद शरीर में गैस के कारण उल्टी हो सकता है, शरीर में नोचनी टाइप फैला सकता है, ये थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर अगले दिन